Present teacher. हेलो चैंपियंस, आज हम लोग चैप्टर 8 द यूज साउंड में न्यू टॉपिक स्टडी करेंगे। न्यू टॉपिक क्या है स्टूडेंट्स? न्यू टॉपिक है मेक टू राइमिंग वर्ड्स। मींस स्टूडेंट्स क्या है? मेक टू राइमिंग वर्ड्स। राइमिंग वर्ड्स क्या कहा जाता है स्टूडेंट्स? तो फर्स्ट लेटर डिफरेंट हो और लास्ट लेटर सबका सेम हो, उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे राइमिंग वर्ड्स। मीन्स चलिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है उसका, हम लोग टू राइमिंग वर्ड्स, यहाँ पर कितना राइट करना था? टू राइमिंग वर्ड्स राइट करना है। तो फूल का टू राइमिंग वर्ड्स हम लोग राइट करेंगे। तो यहाँ पर क्या है स्टूडेंट्स? P-U-L-L, पुल। और स्टूडेंट्स तो पुल और पुल का सेकंड, तो स्टूडेंट्स पुल का सेकंड राइमिंग वर्ड्स क्या राइट कर सकते हैं? पुल, देन क्या होगा? फुल। क्या राइट कर सकते हैं यहाँ? पुल, फर्स्ट लेटर क्या होना चाहिए? डिफरेंट होना चाहिए, अलग होना चाहिए। और स्टूडेंट्स बाकी लेटर्स क्या होना चाहिए? सेम होना चाहिए। तो चलिए ऐसा हम लोग वर्ड फाइंड आउट करते हैं। F-U-L-L, क्या बना? फुल। नेक्स्ट वर्ड क्या राइट कर सकते हैं? पुल, फुल, क्या राइट होगा? बुल। क्या राइट कर सकते हैं? B-U-L-L, बुल। अब पुल का टू राइमिंग वर्ड्स कौन कौन मिला? फुल, बुल। अंडरस्टूड? P-U-L-L, पुल, F-U-L-L, फुल, B-U-L-L, बुल। अब स्टूडेंट्स फर्स्ट लेटर सबका डिफरेंट है और लास्ट थ्री लेटर्स क्या है? तीनों में सेम है। मीन्स क्या है ये एक दूसरे का राइमिंग वर्ड्स हुआ। चलिए हम लोग नेक्स्ट को राइट करते हैं। नेक्स्ट क्या है? B-U-G, बग। और बग का राइमिंग वर्ड्स क्या होगा स्टूडेंट्स? फर्स्ट राइमिंग वर्ड्स होगा बग, हग। क्या राइट कर सकते हैं? हग। और हग का स्पेलिंग क्या होगा स्टूडेंट्स? H-U-G। मीन्स फर्स्ट लेटर क्या आया? डिफरेंट आया और लास्ट टू लेटर्स क्या है? सेम है। हम लोग राइट कर सकते हैं। चलिए राइट करते हैं। H-U-G, हग, बग, हग। नेक्स्ट क्या राइट कर सकते हैं? बग, हग, रन। स्टूडेंट्स यहाँ पर बोलने में भी थोड़ा सा फर्स्ट लेटर की वजह से डिफरेंस होता है, लेकिन साउंड सबका लगभग सेम आता है। बग, हग, रग। B-U-G, बग, H-U-G, हग, R-U-G, रग। फर्स्ट लेटर सबका डिफरेंट है, लास्ट टू लेटर्स सेम है। क्या है ये? एक दूसरे का राइमिंग वर्ड्स है। नेक्स्ट हम लोग राइट करेंगे R-U-B, रब। अब रब का हम लोग टू राइमिंग वर्ड्स कौन कौन सा राइट कर सकते हैं? रब, कब। नेक्स्ट क्या होगा? टब। रब, कब, टब। साउंड भी सेम जैसा आ रहा है। अब स्टूडेंट्स हम लोग राइट करेंगे फर्स्ट रब, देन क्या राइट कर सकते हैं? C-U-B, कब। फर्स्ट लेटर डिफरेंट, लास्ट टू लेटर्स सेम। नेक्स्ट क्या राइट कर सकते हैं? T-U-B, टब। रब, कब, टब। नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट्स? F-U-N, फन। और फन का टू राइमिंग वर्ड्स कौन कौन सा राइट करोगे? फन, रन, सन। चलिए राइट करते हैं। फन, run
फर्स्ट लेटर डिफरेंट, लास्ट टू लेटर सेम। नेक्स्ट क्या राइट कर सकते हैं? सन, SUN, सन। फन, रन, सन। नेक्स्ट क्या स्टूडेंट्स? NUN, नन। और नन का टू राइमिंग वर्ड्स हम लोग क्या राइट कर सकते हैं? तो टू राइमिंग वर्ड्स राइट कर सकते हैं, नन, बन, गन। चलिए राइट करते हैं। BUN, बन। फर्स्ट लेटर डिफरेंट, लास्ट टू लेटर सेम, मीन्स ये इसका राइमिंग वर्ड है। नेक्स्ट क्या राइट कर सकते हैं स्टूडेंट्स? GUN, यहाँ पर क्या होगा स्टूडेंट्स? गन, GUN, गन। स्पेलिंग क्या होगा स्टूडेंट्स? नन, बन, गन। तीनों में क्या है? फर्स्ट लेटर डिफरेंट डिफरेंट है और लास्ट लेटर क्या है? तो लास्ट लेटर्स सेम है, मीन्स नन का टू राइमिंग वर्ड्स कौन कौन मिला? बन, गन। अब स्टूडेंट्स एक बार इसको फिर से हम लोग रीड कर लेते हैं विद राइमिंग वर्ड्स के साथ। स्टूडेंट्स, पुल, फुल, बुल, बग, हग, रग, कब, टब, फन, रन, सन, नन, बन, गन। तो स्टूडेंट्स आई होप ये आपको राइमिंग वर्ड्स समझ में आया होगा। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।